Hello everyone, in this video I'm going to discuss Contemporary India and Education, Unit 2, Constitution of India. The Constitution of India is the supreme law of India. ये एक supreme law of a law है India का. The document lays down the framework that demarcates fundamental political code, structure, procedures, powers and duties of government institutions and sets out fundamental rights, directive principles and the duties of citizens. ये एक ऐसा document है जो एक framework बनाता है जिसमें fundamental political code, structure, procedure, powers and duties of government institution. Government institution जितने भी सरकारी संस्थान हैं उनके क्या काम हैं, उनके क्या duties हैं, उनके क्या powers हैं, ये सभी बातों को include करता है. साथ ही ये fundamental rights, directive principles and duties of citizens, ये नागरिकों की भी ड्यूटीज़ को, राइट्स को एंड डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स को बताता है. इट इज़ द लॉन्गेस्ट रिटन नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन इन द वर्ल्ड. ये दुनिया का सबसे बड़ा लिखित डॉक्यूमेंट है जो हमारा संविधान है. इट इम्पार्ट्स कॉन्स्टिट्यूशनल सुपरमेसी, नॉट पार्लियामेंट्री सुपरमेसी, सिंस इट वॉज क्रिएटेड बाई अ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली रादर देन अ पार्लियामेंट and was adopted by its people with a declaration in its preamble. ये जो constitution है हमारा एक constituent assembly के द्वारा बनाया गया है, not from parliament. So parliament cannot override the constitution. And ये declare किया गया है इसकी preamble में. It was adopted by the Constituent Assembly of India on 26 November 1949 and became effective on January 1950. इसको adopt किया गया 26 November 1949 को and ये effective लागू हुआ 26 January 1950 को. The Constitution replaced the Government of India Act 1935 as the country's fundamental governing document. And the Dominion of India became the Republic of India. ये जब ये document आया तो इसने the Government of India Act 1935 को replace कर दिया, क्योंकि हमारे पास जो document है constitution, एक governing body हमारे पास आ गई. And the Dominion of India जो था वो अब Republic of India बन चुका है. हम constitution जिस दिन हमारा लागू हुआ 26 जनवरी को Republic Day मनाते हैं. The Constitution declares India a sovereign, socialist, secular and democratic republic, assures its citizens justice, equality, liberty and endeavors to promote fraternity. Constitution जो है वो declare करता है कि India एक sovereign, socialist and secular and democratic republic है. एक अखंड भारत है हमारा, एक संप्रभुत्व एंड सोशलिस्ट एंड सेकुलर कंट्री है जो अपने सिटीजन्स को जस्टिस, इक्वालिटी, लिबर्टी एंड फ्रटर्निटी के लिए प्रमोट करता है. द ओरिजिनल 1950 कॉन्स्टिट्यूशन इज़ प्रिजर्व्ड इन अ हीलियम फिल्ड केस एट द पार्लियामेंट हाउस इन दिल्ली. जो ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन है उसको हीलियम फिल्ड केस में पार्लियामेंट दिल्ली में रखा गया है. द वर्ड सेकुलर एंड सोशलिस्ट were at preamble by 42nd Amendment Act in 1976 during the emergency. Secular and socialist जो word है वो preamble में add किया गया 42वां संविधान संशोधन 1976 में, जब emergency के समय. So it was all about Constitution of India in brief. Now let's talk about the preamble. हमारा preamble का जो first word है वो है we the people of India. ये स्टार्ट होता है कि हम भारत के लोग, सॉवरेन, सोशलिस्ट, सेकुलर, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, जस्टिस, लिबर्टी, इक्वालिटी एंड फर्टिनिटी. दीज वर्ड्स आई विल बी डिस्कसिंग विथ यू. सॉवरेन का क्या मतलब होता है? सॉवरेन मींस फ्री टू टेक इंटरनल एंड एक्सटर्नल डिसीजंस. द वर्ड सॉवरेन implies that India is neither a dependency nor a dominion of any other nation. India ना तो किसी nation पर depend है ना किसी का dominion है. But an independent state, there is no authority above it and it is free to conduct its own affairs. India के ऊपर कोई authority नहीं है, ये एक independent state है. And India is also free to conduct its own affairs.
इंडिया जो है फ्री है अपने अफेयर्स, वो इंटरनल अफेयर्स हो या एक्सटर्नल अफेयर्स हो, किसी भी अफेयर्स में वो अपना डिसीजन ले सकता है. द सेकेंड वर्ड इज सोशलिस्ट. इट मीन्स वेल्थ इज़ जनरेटेड सोशली. जो भी इंडिया में पैसे हैं या जो भी वेल्थ है हमारे पास, वो सोशली जनरेट किया गया है, तो वो सोशली शेयर भी होने चाहिए. जो वर्ड है सोशलिस्ट, ये 42 अमेंडमेंट एक्ट 1976 में ऐड किया गया था. द टर्म सोशलिस्ट यूज्ड हियर टू डेमोक्रेटिक सोशलिज्म. अचीवमेंट ऑफ सोशलिस्ट गोल्स थ्रू डेमोक्रेटिक इवोल्यूशनरी एंड नॉन वायलेंट मीन्स. इसेंशियली इट मीन्स दैट सिंस वेल्थ इज़ जनरेटेड सोशली, ये बोलता है कि वेल्थ जो है वो सोशली जनरेट किया गया है. वेल्थ शुड बी शेयर्ड इक्वली बाई सोसाइटी थ्रू डिस्ट्रीब्यूटेड जस्टिस, नॉट कंसनट्रेटेड इन द हैंड्स ऑफ फ्यू, एंड दैट द गवर्नमेंट शुड रेगुलेट द ऑनरशिप ऑफ लैंड एंड इंडस्ट्री टू रिड्यूस सोशियो इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज. ये जो वेल्थ है हमारे पास वो एकदम डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस के थ्रू एक सब में शेयर होने चाहिए और किसी एक आदमी के हाथ में नहीं होना चाहिए. और गवर्नमेंट जो है उसको रेगुलेट करना चाहिए कि जो भी ऑनरशिप या लैंड या इंडस्ट्री को जो लोग एक साथ एक तरफ अपने हाथ में रखे हुए हैं, जो जिसकी वजह से इनइक्वालिटीज़ आ रही है, वो ना हो. सो द मेन पर्पस इज़ द वेल्थ इज जनरेटेड सोशली एंड इट शुड बी शेयर्ड अमंग एवरी वन हूसोएवर आर प्रेजेंट इन द सोसाइटी. द थर्ड वन इज सेक्युलर. इस वर्ड को भी 42 अमेंडमेंट एक्ट 1976 के द्वारा ऐड किया गया था. सेक्युलर मीन्स स्टेट हैज़ नो रिलीजन. सेक्युलर मीन्स दैट द रिलेशनशिप बिटवीन द गवर्नमेंट एंड रिलीजन ग्रुप्स आर डिटरमाइंड अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉ. गवर्नमेंट एंड रिलीजियस ग्रुप्स के बीच जो रिलेशनशिप है वो अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन डिसाइड होगा. इट सेपरेट्स द पावर ऑफ द स्टेट एंड रिलीजन. ये पावर ऑफ द स्टेट एंड रिलीजन को सेपरेट करता है. देर इज़ नो डिफरेंसेस ऑफ रिलीजन. हिंदुइज्म, बुद्धिज्म, जैनिज्म, सिखिज्म, क्रिश्चियनिटी एंड इस्लाम आर इक्वली रिस्पेक्टेड एंड मोर ओवर देर इज़ नो स्टेट रिलीजन. जितनी भी रिलीजन है हमारे यहाँ, बुद्धिज्म, सिखिज्म, इस्लाम, हिंदुइज्म, सभी जो हैं सेम हैं एंड इक्वली रिस्पेक्टेड हैं. एंड स्टेट का अपना कोई रिलीजन नहीं है. ऑल द सिटीजन्स ऑफ इंडिया आर अलाउड टू प्रोफेस, प्रैक्टिस एंड प्रोपगेट. आप किसी भी धर्म को अपना सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं और उसका प्रोपगेट कर सकते हैं. द नेक्स्ट वर्ड इन द प्रियम्बल इज डेमोक्रेटिव. इट मीन्स नो बाय द पीपल एंड बाय द विल ऑफ द पीपल. द पीपल ऑफ इंडिया इलेक्ट देयर गवर्नमेंट्स बाय अ सिस्टम ऑफ यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी प्रॉपरली नोन एज वन पर्सन वन वोट. हमारे इंडिया में जो लोग हैं वो अपने गवर्नमेंट को चुनते हैं. एक सिस्टम यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी जिसको बोलते हैं वोट देने का अधिकार. हमारे यहाँ हर एक पर्सन को वोट देने का राइट है. दिस रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इज़ सुटेबल फॉर गवर्निंग द कंट्री बिकॉज ऑफ इट्स ह्यूज एंड डाइवर्स पॉपुलेशन. हमारे यहाँ ये जो फॉर्म है गवर्नमेंट को चुनने का, एक बहुत ही अच्छा एंड सुटेबल फॉर्म है बिकॉज हमारा कंट्री बहुत ही डाइवर्स कंट्री है. यहाँ डिफरेंट टाइप्स के लोग रहते हैं, डिफरेंट रिलीजन को मानने वाले लोग रहते हैं. सो व्हेन दे हैव राइट टू चूज देयर गवर्नमेंट, इट्स अ वंडरफुल थिंग. एवरी सिटीजन ऑफ इंडिया 18 ईयर्स ऑफ एज और ओल्डर एंड नॉट अदरवाइज डेबोर्ड बाई लॉ इज इंटाइटल्ड टू वोट. एवरी वन जो 18 साल से ऊपर का है वो वोट दे सकता है एंड इलेक्ट कर सकता है गवर्नमेंट को. द नेक्स्ट वन इज रिपब्लिक. इट मीन्स कि नो हेरिडिटी, मतलब राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा यहाँ पे. इन अ रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट द हेड ऑफ स्टेट इज इलेक्टेड, नॉट अ हेरिडिटी मोनार्क. यहाँ पे रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जो हेड ऑफ स्टेट होता है उसको इलेक्ट किया जाता है, ना कि वो किसी हेरिडिटी से बनता है कि उसके पापा हैं तो वो बन जाएगा. दस दिस वर्ड डिनोट्स अ गवर्नमेंट वेयर नो वन होल्ड्स पावर, पब्लिक पावर एज अ प्रॉपर्टी राइट.
मतलब एक ऐसा गवर्नमेंट जहाँ पे किसी के पास पब्लिक पावर नहीं है, पब्लिक के पास अपना अपना पावर है, वो अपना वोट देके अपना इलेक्ट करेंगे, एज अपोज टू अ मोनार्की इन विच द हेड ऑफ स्टेट इज़ अपॉइंटेड ऑन अ हेरिडिटी बेसिस और लाइफ और अंटिल एबडिक्शन. अ डेमोक्रेटिक रिपब्लिक इज़ एन एंटिटी इन विच द हेड ऑफ स्टेट इज़ इलेक्टेड डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फॉर अ फिक्स टेन्योर. मोनार्की वैसा होता है सिस्टम जहाँ पे जब तक पूरा एक वंश चलता है, एक उसके पापा, फिर उसके बच्चे, फिर उसके बच्चे, ऐसे बनते रहते हैं. और डेमोक्रेटिक जो है उसमें इस हेड ऑफ स्टेट को इलेक्ट किया जाता है, वो डायरेक्टली किया जाए या इनडायरेक्टली किया जाए. द नेक्स्ट वन इज़ जस्टिस. जस्टिस स्टैंड्स फॉर रूल ऑफ लॉ, ऐसा कानून जो लॉ के द्वारा दिया गया है, एब्सेंस ऑफ आर्बिट्रेरीनेस एंड अ सिस्टम ऑफ इक्वल राइट्स, फ्रीडम एंड अपॉर्चुनिटीज़ फॉर ऑल इन अ सोसाइटी. जहाँ पे एब्सेंस हो किसी भी चीज़ के मनमानी का, एक ऐसा सिस्टम जहाँ पे सभी को इक्वल राइट्स, फ्रीडम एंड अपॉर्चुनिटी है सोसाइटी में. इंडिया सिक्स सोशल, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल जस्टिस टू इंश्योर इक्वालिटी टू इट्स सिटीजन्स. इंडिया जो है वो सिक्स खोज रहा है सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल जस्टिस होना चाहिए जो पूरे सिटीजन्स को इंश्योर करे कि वो इक्वल हैं. नाउ लेट सी लिबर्टी. द आइडिया ऑफ लिबर्टी रिफर्स टू द फ्रीडम ऑन द एक्टिविटीज ऑफ इंडियन नेशनल्स. इट एस्टैब्लिशेस दैट देयर आर नो अनरीजनेबल रेस्ट्रिक्शन ऑन इंडियन सिटीजन्स इन टर्म ऑफ व्हाट दे थिंक, देयर मैनर ऑफ एक्सप्रेशन एंड द वे दे विश टू फॉलो अप देयर थाट्स इन एक्शन. मतलब कि कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं है इंडियन के सिटीजन्स पे कि उनके वो कैसे भी सोच सकते हैं, कैसे भी एक्सप्रेस कर सकते हैं, जैसे उनको मन करे वैसा वो एक्शन ले सकते हैं. हाउएवर लिबर्टी डज नॉट मीन फ्रीडम टू डू एनीथिंग. लेकिन लिबर्टी का मतलब ये नहीं होता कि आप कुछ भी कर सकते हो. एंड इट मस्ट बी एक्सरसाइज्ड विद इन द कॉन्स्टिट्यूशनल लिमिट्स. देयर आर सम लिमिट्स, जिस लिमिट को ध्यान में रख कर आप कुछ भी करो. अदरवाइज यू आर फ्री टू डू एनीथिंग बट नॉट एवरीथिंग. नाउ लेट्स सी इक्वालिटी एंड फर्टिनिटी. द टर्म इक्वालिटी मीन्स द एब्सेंस ऑफ स्पेशल प्रिविलेज टू एनी सेक्शन ऑफ सोसाइटी एंड द प्रोविजन ऑफ एडिक्वेट अपॉर्चुनिटी ऑफ ऑल द इंडिविजुअल विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन. इक्वालिटी का मतलब कि सभी को इक्वल राइट्स है, कोई भी स्पेशल एंड प्रिविलेज नहीं है सोसाइटी में, कोई भी सेक्शन जो है उसको प्रिविलेज नहीं माना जाएगा. एंड द प्रोविजन ऑफ एडिक्वेट अपॉर्चुनिटी टू ऑल, सभी को समान अपॉर्चुनिटी मिलेंगे विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन. द लास्ट वन इज़ फर्टिनिटी. दिस रिफर्स टू अ फीलिंग ऑफ ब्रदरहुड एंड सिस्टरहुड एंड अ सेंस ऑफ बिलोंगिंग विद द कंट्री अमंग इट्स पीपल. फर्टिनिटी मतलब एक भाईचारा की भावना. हम अपने जहाँ पे भी रहते हैं एक दूसरे को एकदम मिलजुल के रहेंगे ब्रदरहुड के साथ, हारमनी को मेंटेन करते हुए. सो इट वॉज ऑल द प्रियम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. थैंक यू.